बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वेलकम स्टूडेंट्स। सो इन द लास्ट लेक्चर ऑफ मेडिसिनल केमिस्ट्री वी हैव स्टार्टेड द टॉपिक ऑफ ड्रग डिज़ाइन एंड मॉलिकुलर मॉडलिंग। सो इन दिस लेक्चर वी विल स्टार्ट वन न्यू टॉपिक ऑफ मैकेनिस्टिक ड्रग डिज़ाइन। सो इट इज़ एन डिफरेंट अप्रोच ऑफ ड्रग डिज़ाइन एंड इट इज़ द मोस्ट कॉमनली यूज मेथड ऑफ ड्रग डिज़ाइन। As the name indicates, it is mechanism-based drug design. Here, the drug design based on the biological basis of the disease. First, we target a disease that we are going to study or that we are going to develop a drug for the treatment of that disease. First, we target the disease, then understand the physiological pathway or pathological pathway of that disease. On the molecular level. So understanding the physiological and pathological pathways of disease at molecular level. I have described the meaning of molecular level in our previous lecture. That means we study the disease or we study the molecular system as a single molecule. So here, if we are going to study the disease at molecular level, that means we are going to study every single molecules of receptor that are involved in the physiological and pathological pathway of that disease. Then what we do, we identify a possible target molecule within the pathway. That means when we study or when we understand the whole pathological pathway, that obviously have few steps, or normally it has lot of steps. At every steps, there are some enzymes involved and there are some receptors involved, and then when we have enzymes or receptors, then obviously we have an effector organ that affect the enzyme or receptors. So we are going to target a possible molecule or possible receptor that is responsible for causing that pathological condition. तो हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें अपना पहले पूरा पाथवे को स्टडी करना है। पाथवे के अंदर कौन कौन से रिसेप्टर इन्वॉल्व हैं, कौन कौन से एंजाइम इन्वॉल्व हैं, फिर हम देखेंगे कि कौन सा ऐसा एंजाइम है, कौन सा ऐसा रिसेप्टर है जिसको हम टारगेट करके उस पाथवे को इनहिबिट करके उस जगह से हम आगे जो है डिजीज़ को ख़त्म कर सकते हैं और ट्रीट कर सकते हैं। तो इसमें एक अहम चीज़ हमें माइंड में रखनी होती है कि बहुत सारे ऐसे एंजाइम्स होते हैं कि अगर हम उसको इनहिबिट करें तो उसकी वजह से जो बॉडी के दूसरे हमारे पास फिजियोलॉजिकल पाथवे हैं वो भी जो है डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो सबसे बेहतर ड्रग डिज़ाइन वो होती है जहाँ पर हमारे पाथवे के अंदर हम कोई ऐसा टारगेट ढूंढें जो स्पेसिफिकली सिर्फ उसी पैथोलॉजिकल कंडीशन में इन्वॉल्व हो, और उसको इनहिबिट करके हम स्पेसिफिकली सिर्फ उसी पैथोलॉजिकल कंडीशन को इनहिबिट करें। तो ये सारे पॉइंट्स हैं, सारे फैक्टर्स हैं जो हमें माइंड में रखने होते हैं। So here we design drug specifically to interact with the target and disrupt the disease pathway only. So our goal is not to disrupt the physiological pathway. Our goal is to restore the physiological pathway and just block the pathological pathway. So we have to find that possible target that is involved in only that pathological pathway. So that's why this approach requires massive amount of knowledge about the disease or about the normal physiological pathway or about the effectors or enzymes that are involved in that pathway. तो ये बहुत ही massive amount of knowledge हमें इसके लिए चाहिए होती है। बहुत सारी diseases ऐसी होती हैं जिनकी हमारे पास पहले से हमारे पास reported जो है data हमारे पास मौजूद है, लेकिन फिर भी जो है वो इतना enough नहीं होता कि हम जो है उसके बेस पे जो है अपनी ड्रग डिज़ाइन करें। ड्रग डिज़ाइन के लिए हमें बहुत ही मैसिव नॉलेज चाहिए होती है। एक एक पाथवे के ऊपर हमें ऑब्जर्व करना पड़ता है कि अगर कोई प्रोटीन इन्वॉल्व है तो वो प्रोटीन जो है वो उसको हम देखेंगे उसके ट्रांसलेशन से, कि जब वो DNA से ट्रांसक्रिप्शन के थ्रू बना था तो उसके बाद वो सेल्स के अंदर वो कौन कौन से पार्ट्स में गया, उसके ऊपर कौन कौन से एंजाइम आके एक्ट कर रहे थे, और फिर उसके बाद वो पहले किस उसकी मतलब प्रीवियस स्टेट क्या थी, और फिर बाद में वो किस स्टेट में आया, और वो इस किस तरह से वो स्टेबल हो गया, उसकी स्टेबिलिटी कैसी थी। तो ये सारी की सारी नॉलेज हमें होनी चाहिए
उस पाथवे की और उसमें हर मॉलिक्यूल की जो इन्वॉल्व है, फिर ही उसके बाद ही हम कोई ऐसी ड्रग डिज़ाइन कर सकते हैं जो किसी एक स्पेसिफिक टारगेट पे जाके अटैक करे। एंड द फ्यूचर ऑफ ड्रग डिज़ाइन बेस्ड ऑन दिस अप्रोच एंड कंप्यूटर एडेड ड्रग डिज़ाइन हैज़ ग्रेट इम्पैक्ट ऑन दिस अप्रोच। तो ये फ्यूचर जो है ड्रग डिज़ाइन का, फ्यूचर के कह लें हम या प्रेजेंट कह लें, प्रेजेंट ही भी अभी भी जो ड्रग डिज़ाइन होती है हमारे पास वो मैकेनिस्टिक और मैकेनिज्म बेस्ड ड्रग डिज़ाइन की अप्रोच के थ्रू होती है। और इसके अलावा जो कंप्यूटर एडेड ड्रग डिज़ाइन है वो टोटली इसी के ऊपर डिपेंड करता है। कंप्यूटर एडेड ड्रग डिज़ाइन में यही होता है कि हम जो है प्रोटीन डेटा बैंक के थ्रू वो सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं हर उस प्रोटीन की जो इन्वॉल्व होता है उस पैथोलॉजिकल पाथवे में, और फिर ये सारा डेटा हम कलेक्ट करके फिर हम कोई अपना टारगेट आइडेंटिफाई करते हैं कि किसको टारगेट करें, या तो एंजाइम को करें, या तो इफेक्टर को करें, या फिर किसी भी और पॉसिबल पाथवे को करें। इसमें आके देखते हैं, सो द नेक्स्ट हेडिंग इज बेसिक ऑफ द बेसिस ऑफ मैकेनिस्टिक ड्रग डिज़ाइन। व्हाट आर द बेसिस? सो साइंटिस्ट स्टडी डिजीज एट मॉलिकुलर लेवल हुज क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन ऑलरेडी नोन। सो दिस इज अनदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट टू कीप इन माइंड दैट द क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन ऑफ दैट डिजीज मस्ट बी ऑलरेडी नोन। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन का मतलब आप लोगों को पता है ऑलरेडी, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन का मतलब है जो उसके अपेयरेंस है और जो फिनोटाइप उसके अफेक्ट आते हैं डिजीज़ के, जो हमें सामने नज़र आते हैं, जो सिम्टम्स हमें नज़र आते हैं वो बेसिकली क्या है, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है। देन आइडेंटिफाई मॉलिक्यूल्स रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोड्यूसिंग क्लिनिकल अफेक्ट्स। फिर हमें क्या करना है, जब हम उस डिज़ीज़ के सिम्टम्स को हम ऑब्जर्व करेंगे कि इस डिज़ीज़ की वजह से ये सिम्टम्स आ रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास पार्किंसंस डिजीज़ है, पार्किंसंस के अंदर हमारे पास सिम्टम्स आ रहे हैं कि वो एबनॉर्मल मूवमेंट हो रही है, सीजर्स हो रहे हैं, देन वी हैव टू आइडेंटिफाई मॉलिक्यूल फॉर प्रोड्यूसिंग एबनॉर्मल सीजर्स। सो वॉट आर दीज मॉलिक्यूल्स? दीज मॉलिक्यूल्स मस्ट बी इन्वॉल्व इन द मोटर सेंसरी मोटर पाथवे ऑफ एसिटाइल कोलिन। तो हमें इससे पता चलता है कि पार्किंसंस के अंदर जो हमारे पास सिम्टम्स आ रहे हैं वो सीजर्स के, वो क्यों आ रहे हैं, क्योंकि हमारे पास जो मोटर पाथवे है एसिटाइल कोलिन का, मोटर न्यूरॉन्स हैं वहाँ पर कोई मसला है। तो इसमें इसकी बेसिस पे सबसे पहला पॉइंट ये है कि हमें क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन को समझना है, उसको स्टडी करना है, देन वी हैव टू आइडेंटिफाई मॉलिक्यूल रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोड्यूसिंग दीज काइंड ऑफ साइड इफेक्ट्स। तो द बेसिस ऑफ मैकेनिस्टिक ड्रग डिज़ाइन बेसिकली डिपेंड ऑन थ्री प्रोसेसेस। फर्स्ट वन इज डिफाइनिंग द डिजीज प्रोसेस, देन द सेकेंड वन इज डिफाइनिंग द टारगेट, देन वी हैव द थर्ड वन इज डिफाइनिंग द इफेक्टर। सो दीज आर द थ्री इंपॉर्टेंट बेसिस दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन दिस लेक्चर। द फर्स्ट वन इज डिजीज प्रोसेस, देन वी हैव टारगेट, देन वी हैव इफेक्टर। सो डिटरमाइनिंग द बायोकेमिकल प्रोसेस ऑफ द डिजीज इज एक्चुअली द डिफाइनिंग द डिजीज प्रोसेस इज द बेसिकली द फर्स्ट स्टेप ऑफ मैकेनिस्टिक ड्रग डिजाइन फॉर द ड्रग टू ट्रीट स्पेसिफिक डिजीज। सो हियर इन द डिजीज प्रोसेस व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू कंपेयर द पैथोलॉजिकल पाथवे विद द फिजियोलॉजिकल पाथवे। ठीक है, तो इस प्रोसेस के अंदर हमने सबसे पहला काम क्या करना होता है कि हमें सबसे पहले जो नॉर्मल पाथवे होता है, जो भी डिजीज़ है उससे रिलेटेड उस सिस्टम के अंदर, उस ऑर्गन के अंदर जो नॉर्मल उसका फिजियोलॉजिकल पाथवे है, हमें पहले उसको आइडेंटिफाई करना है, उसको रीड करना है, उसको स्टडी करना है, देन वी आर गोइंग टू स्टडी द पैथोलॉजिकल पाथवे। जब वहाँ पे पैथोलॉजिकल कंडीशन आ गई है, कोई ना कोई फैक्टर ऐसा है जिसने उस पाथवे को डिस्टर्ब किया, जिसकी वजह से हमारे पास डिजीज स्टेट आ गई है, फिर हम उस डिजीज स्टेट को जो है स्टडी करेंगे, देन वी आर गोइंग टू आइडेंटिफाई द अल्टर्ड स्टेप। व्हाट वी आर गोइंग टू, आइडेंटिफिकेशन ऑफ अल्टर्ड स्टेप। दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड की पॉइंट। वी आर गोइंग टू आइडेंटिफाई व्हाट आर द स्टेप्स दैट आर इन्वॉल्व इन प्रोड्यूसिंग दैट पैथोलॉजिकल कंडीशन एंड कॉजिंग दैट पैथोलॉजिकल कंडीशन। So when we understand or identify these altered step, then we are going to obtain a 3D structure of all molecules that are involved in the process.
स्पेसिफिकली इन दैट अल्टर्ड स्टेट। अब यहाँ पर जितने भी हमारे पास मॉलिक्यूल्स हैं, वो जितने भी इफेक्टर हैं, मे दे कैन बी मोर देन वन, टू और थ्री और मोर देन दैट, और जितने भी हमारे पास एंजाइम्स हैं और रिसेप्टर्स मौजूद हैं, इफेक्टर, एंजाइम और रिसेप्टर, इन सब के हमें जो है 3D स्ट्रक्चर ऑब्टेन करने हैं। नाउ सेलेक्ट द टारगेट मैक्रोमोलिक्यूल विथ इट्स इफेक्टर। फिर 3D स्ट्रक्चर को हम आइडेंटिफाई करके, उसको ऑब्टेन करके, फिर हम देखते हैं कि कौन सा स्ट्रक्चर ऐसा है जिसको हम अपना टारगेट बना सकते हैं। बहुत सारे टारगेट ऐसे होते हैं जो हमें लगता है कि ये आइडियल है कि हम इसको अपना टारगेट बना सकते हैं फॉर द ड्रग डिज़ाइन, लेकिन उसको आइसोलेट करना पॉसिबल नहीं होता। तो उसमें और भी बहुत सारी कंडीशन है जो हमें ऑब्जर्व करनी पड़ती हैं कि हम हालांकि इस टारगेट को हम आइसोलेट कर भी सकते हैं या नहीं कर सकते, या फिर इस एंजाइम के बारे में पहले से हमारे पास इतना डेटा मौजूद है या नहीं है। अगर हमारे पास उस एंजाइम के बारे में, हमारे पास जो डेटाबेस है, कंप्यूटेशनल डेटाबेस है प्रोटीन का, अगर उसके अंदर इसके बारे में इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं है, तब भी हम उसको जो है टारगेट नहीं कर सकते। वो इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं है, वो क्यों नहीं है, क्योंकि उसको जो है किसी ने आइसोलेट नहीं किया। जब भी कोई प्रोटीन हमारे पास आइसोलेट होता है फॉर द प्रोसेस ऑफ ड्रग डिज़ाइन, तो फिर उस प्रोटीन का जितना भी डेटा होता है वो PDB फॉर्मेट के अंदर जो है हमारे पास कंप्यूटेशनल डेटा बैंक में, प्रोटीन डेटा बैंक में वो डाल दिया जाता है। तो अब जिस प्रोटीन का वहाँ PDB में डेटा बैंक में नहीं है इन्फॉर्मेशन, तो उसका मतलब ये होता है कि वो प्रोटीन अभी तक आइसोलेट करना पॉसिबल नहीं है। सो हेयर वी आर गोइंग टू ऑब्टेन सच टारगेट, सच स्ट्रक्चर्स दैट आर पॉसिबल टू आइसोलेट एंड और दैट वी हैव इनफ इन्फॉर्मेशन। देन द नेक्स्ट वी हैव डिफाइनिंग द टारगेट। That was the disease process, the whole pathological pathway that we have studied. So now we are going to focus on the target. The targets are macromolecules simply, and they can be enzymes, receptors or nucleic acid. Teen possible hamare paas targets hote hain jo ke simple macromolecules hain. What are macromolecules? They are large molecules that are protein in nature, mostly protein in nature, almost 90%, and there are some other biochemical molecules. Normally effector interact with the target molecule and produce necessary physiological process. This information is sufficient to design rational approach to block or reverse the process, that is abnormal disease process. So what we are going to study in this approach, during defining the target, in this step we are going to study the interaction of those targets with the effector molecule and what really happened during the abnormal disease process. तो हमें यहाँ पर देखना है कि normally वो enzyme किस तरह से act करता था, normally उस enzyme के ऊपर कौन सा effector आके bind करता था, और उस bind करने के बाद उस enzyme के अंदर क्या changes आती थी, उस चेंजेस की वजह से फिर वो एंजाइम जो है हमारे पास, जो सब्सट्रेट होता है, जो प्रोडक्ट होता है हमारे पास, सब्सट्रेट बाइंड करता है और फिर हमें प्रोडक्ट बनता है। जो प्रोडक्ट हमारे पास बनता है वो नॉर्मली क्या बनता था और डिजीज प्रोसेस में क्या बनता था, हमें इन दोनों को आइडेंटिफाई करना है इसके अंदर। एंड दिस इंफॉर्मेशन मस्ट बी सफिशियंट इनफ टू डिज़ाइन अ रेशनल अप्रोच। रेशनल अप्रोच का मतलब होता है कि ऑलरेडी प्रोवाइडेड डेटा और डिज़ाइनिंग समथिंग ऑन द बेसिस ऑफ ऑलरेडी प्रोवाइडेड डेटा। तो हम इतना डेटा उसके अंदर हमें जमा करना है कि हम जो है उस प्रोसेस को ब्लॉक कर सकें या रिवर्स कर सकें। पहले हम जो है फिजियोलॉजिकल प्रोसेस देखेंगे कि वो एंजाइम या रिसेप्टर का क्या काम था नॉर्मली, वो किस सब्सट्रेट को रिएक्टेंट में कन्वर्ट करता था। फिर उसके बाद हम पैथोलॉजिकल पाथवे को देखेंगे कि पैथोलॉजिकल पाथवे के अंदर वो एंजाइम जो है वो क्या काम कर रहा है और रिसेप्टर क्या काम कर रहा है। और फिर हम क्या करेंगे, हम कोई एक अप्रोच बनाएंगे, एक रेशनल अप्रोच बनाएंगे कि हम किस तरह से जो है इस प्रोसेस को इनहिबिट कर सकते हैं, इसको ब्लॉक कर सकते हैं। अब या तो ये हो सकता है कि हम उस इफेक्टर जो उसके ऊपर बाइंड कर रहा है कि हम उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इफेक्टर बना लें और उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एफिनिटी का मॉलिक्यूल बना दें जो जाके उस रिसेप्टर पर बाइंड कर दे और उस पुराने वाले इफेक्टर को जो डिजीज़ कॉज कर रहा है उसको इनहिबिट कर दें। या फिर हम ऐसा भी कर सकते हैं कि उस रिसेप्टर के अंदर कुछ चेंजेस कर लें, उस रिसेप्टर के कन्फर्मेशंस के अंदर कुछ चेंजेस आ जाए कि वहाँ पर जो है आकर
जो एक्टिव साइड है वहाँ पर आके जो हमारी ड्रग जो भी हमारा जो डिजीज़ कॉज कर रहा है वो आके बाइंड ना हो। इसकी सबसे अच्छी एग्जांपल ये है, फॉर एग्जांपल हमारे पास बेंजोडाइजेपिन्स हैं। सो इन द डेवलपमेंट ऑफ बेंजोडाइजेपिन दे टारगेट द गैबा रिसेप्टर। तो गैबा रिसेप्टर में हम क्या करते हैं, गैबा रिसेप्टर में नॉर्मली गैबा आके बाइंड होता है और वो जो है अपना इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, क्लोराइड चैनल खोल देता है और उसकी वजह से एक इनहिबिटरी इफेक्ट प्रोड्यूस होता है। लेकिन जब ड्रग डिज़ाइन की तो हमने यहाँ पर एक्टिव साइट को इनहिबिट नहीं किया, हमने क्या किया एक एलोस्टेरिक साइट बनाई, एक अलग से ऐसी लोकेशन निकाली रिसेप्टर के अंदर जहाँ पर सिर्फ आके बेंजोडाइजेपिन आके बाइंड हो जाती हैं। और बेंजोडाइजेपिन जब उस एलोस्टेरिक साइट पे बाइंड होती हैं तो उसकी वजह से जो एक्टिव साइट है उसका शेप चेंज हो जाता है, और शेप चेंज होने की वजह से वहाँ पर हमारे पास जो नॉर्मली गैबा आके बाइंड होता है वो गैबा वहाँ पे आके बाइंड नहीं हो पाता और उसकी वजह से क्लोराइड चैनल ओपन नहीं होते और इनहिबिशन का इफेक्ट नहीं होता। तो ये इसकी एग्जांपल है कि हम जो है रिसेप्टर के ऊपर भी काम करके उसकी एक्टिव साइट को इनहिबिट कर सकते हैं विदाउट मेकिंग सम मॉलिक्यूल दैट आर गोइंग टू ब्लॉक द एक्टिव साइट। सो वी आर गोइंग टू टारगेट इट थ्रू द एलोस्टेरिक साइट। नाउ एंजाइम एज अ टारगेट, इफ डिजीज इज बिकॉज ऑफ एनी बायो कॉम्पोनेंट देन वन और मोर एंजाइम्स कैन इनहिबिट टू स्टॉप इट सिंथेसिस। तो ये एग्जाम्पल है हमारे पास यहाँ पर, यहाँ पर हम एंजाइम एज अ टारगेट रखते हैं इन द अप्रोच ऑफ ड्रग डिज़ाइन। सो इट सेज बिकॉज ऑफ एनी बायो कॉम्पोनेंट, अब फॉर एग्जाम्पल हमारे पास जो कोई डिजीज़ है वो किसी ऐसे मॉलिक्यूल की वजह से हो रही है जो नॉर्मली हमारी बॉडी में मौजूद होता है जिसका कोई ना कोई फिजियोलॉजिकल रोल है। इसकी एग्जांपल हमारे पास सबसे अच्छी क्या है, एंजियोटेंसिन की है। एंजियोटेंसिन है एक हमारी बॉडी में जो है नेचुरली अकरिंग मॉलिक्यूल है और उसकी वजह से हमारे पास जो हमारी बॉडी का जो ब्लड प्रेशर है, जो कॉन्स्ट्रिक्शन है वेजल्स की, वो कंट्रोल होती है। तो एंजियोटेंसिन की जब कंसंट्रेशन हमारे पास नॉर्मली ज़्यादा हो जाएगी या फिर ज़्यादा नहीं भी होगी, वैसे ही हमारे पास अगर हार्ट रेट इंक्रीज़ है, टैकीकार्डिया की कंडीशन है या ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ है लेकिन एंजियोटेंसिन की कंसंट्रेशन हमारे पास नॉर्मल है, तो उस कंसंट्रेशन को हम इनहिबिट करके उसको और डिक्रीज़ करके हम वो टैकीकार्डिया की कंडीशन है या हाई ब्लड प्रेशर की कंडीशन है हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस अप्रोच के थ्रू जो ड्रग डिज़ाइन हुई है वो हुई है एस इनहिबिटर इसकी एग्जांपल है, जहाँ पर हमने टारगेट किया है एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम को और इस एंजाइम को इनहिबिट करके हमने सिंपल जो है जो डिजीजेस को कंट्रोल किया है। एंजाइम्स इन्वॉल्व इन द ग्रोथ ऑफ पैथोजेनिक सेल्स, तो बहुत सारे हमारे पास एंजाइम्स हैं। यहाँ पर हम जो है एंटी कैंसर ड्रग्स भी ले सकते हैं और यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो एंटीबायोटिक्स हैं, जिनकी एंटीबायोटिक्स की जो हमारे पास ड्रग डिज़ाइन है, जो अप्रोच है वो टोटली इसी के ऊपर बेस करती है। बिकॉज इट इनहिबिट द एंजाइम दैट आर इन्वॉल्व इन द ग्रोथ ऑफ पैथोजेनिक सेल्स। तो जितने भी हमारे पैथोजेनिक सेल्स, कैन बी बैक्टीरियल सेल्स और इट कैन बी ट्यूमर सेल्स और एनी अदर सेल्स दैट आर कॉजिंग द डिजीज। सो वैन दे आर रेप्लीकेटिंग वी आर गोइंग टू इनहिबिट देयर रेप्लीकेशन। हाउ वी आर गोइंग टू इनहिबिट देयर रेप्लीकेशन, बाय इनहिबिटिंग देयर सिंपल नॉर्मल प्रोसेस दैट आर नॉर्मल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस ऑफ रेप्लीकेशन। तो यहाँ पर हमारे एग्जांपल है बैक्टीरियोस्टैटिक ड्रग्स की और डाइहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज इनहिबिटर। डाइहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज एंजाइम को हम इनहिबिट करके फोलिक एसिड की जो वो है सिंथेसिस है और उसके थ्रू जो हमारे पास न्यूक्लिक एसिड की सिंथेसिस है उसको इनहिबिट कर देते हैं। डाइहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज एंजाइम इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ डिफरेंट न्यूक्लियोटाइड्स जो कि प्यूरीन बेसिस होती हैं, पायरिमिडीन बेसिस होती हैं। अब प्यूरीन और पायरिमिडीन बेसिस जब नहीं बनेगी हमारे पास तो डीएनए रिपेयर नहीं होगा और डीएनए रिपेयर नहीं होगा तो हमारे पास उसकी सिंथेसिस रुक जाएगी और बैक्टीरिया के सेल्स की रेप्लिकेशन नहीं होगी। देन एंजाइम्स आर प्रेफर्ड टारगेट कैन बी आइसोलेट यूजुअली एक्वस सॉल्यूबल एंड इट्स 3D स्ट्रक्चर कैन बी मॉड्यूलेट विद एक्टिव कन्फर्मेशन टू डिज़ाइन न्यू इफेक्टर मॉलिक्यूल्स। इसका मतलब है जो सबसे हमारे पास जो प्रेफरेबल टारगेट है इन ऑल द 3 टारगेट्स इज इट्स द एंजाइम्स। वाई? बिकॉज दे कैन बी आइसोलेट। एंजाइम्स हमारे पास यूजुअली किसी एक जगह से बाउंड नहीं होते, दे कैन बी ईजीली आइसोलेट बिकॉज दे आर जस्ट मूविंग अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन्स एंड दे आर मूविंग इनसाइड द साइटोप्लाज्म और विद इन द ब्लड ऑफ
तो वहाँ से जो है हम इसको ईजिली आइसोलेट कर सकते हैं. यूजुअली दे आर वाटर सोल्यूबल, दे कैन ईजली सोल्यूबलाइज इन वाटर. और फिर उसके ऊपर हम डिफरेंट केमिकल रिएक्शन भी कर सकते हैं, डिफरेंट प्रोसेस भी हम जो है उसके ऊपर परफॉर्म कर सकते हैं कि वो एक्वो सोल्यूबल है. एंड इट्स थ्री स्ट्रक्चर कैन बी मॉड्यूलेट विथ एक्टिव कन्फर्मेशन. तो जो प्रोटीन या जो एंजाइम हमारे पास इजीली आइसोलेट हो सकता है, तो हम उसका जो 3D स्ट्रक्चर है वो यूजुअली हमारे पास मौजूद है विद इन द PDB डेटा बैंक. तो हम PDB डेटा बैंक के अंदर किसी भी एंजाइम का नाम लिखें, फॉर एग्जांपल साइक्लोऑक्सीजिनेस लिखें, तो हमारे पास पूरी उसकी डिटेल आ जाएगी और हमें ये भी पता चल जाएगा कि उसकी कौन सी एक्टिव साइट है. तो एंजाइम्स आर बेसिकली अ वेरी लार्ज प्रोटीन्स विद अ लार्ज नंबर ऑफ पेप्टाइड लिंकेजेस एंड in thousands of amino acids. So we have to identify that specific part of amino acids that are responsible for the activity. तो वो जो specific part है हमारे पास वो क्या है, उसकी active site है, उसको हमें identify कर रहे हैं. वो हम easily enzyme में identify कर सकते हैं through its 3D structure. Even जो अगर हम PDB में अगर हम search करेंगे enzyme को या हम किसी भी protein को, वो हमेशा किसी ना किसी ligand के साथ bind हुआ हुआ मिलेगा. कभी भी प्रोटीन जो है हमें अलोन नहीं मिलेगा उस डेटा बैंक के अंदर. उसकी वजह ये है, वो जो लाइगेंड हमारे पास बाइंड हुआ मिलेगा, उस लाइगेंड की बाइंडिंग से हम बता सकते हैं कि ये लाइगेंड जो है एंजाइम के कौन से अमाइनो एसिड से बाइंड हुआ है, और यही अमाइनो एसिड जो है हमारे पास एक्टिव साइट है. और उसी की बेसिस पे हम जो ड्रग बनाने जाते हैं, हम उस ड्रग का जो फार्माकोफोर है हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो जो ड्रग है वो इन अमाइनो एसिड से बाइंड हुई भी है, और बाइंडिंग इंटरेक्शन किस तरह की है. या तो हमारे पास जो है आयोनिक इंटरेक्शन है, अगर आयोनिक इंटरेक्शन है तो इसका मतलब है कि वहाँ पर जो इंटरेक्शन है वो इररिवर्सिबल है. सो वेन एवर अ ड्रग बाइंड टू इट्स रिसेप्टर थ्रू आयोनिक बॉन्डिंग, देन इट मस्ट ऑलवेज बी इररिवर्सिबल इंटरेक्शन. और वो जब तक उस रिसेप्टर पे बाइंड रहेगी तब तक वो रिसेप्टर ख़त्म नहीं हो जाता. तो एक तरह से वो जो भी एंजाइम है जहाँ पे ड्रग हमारे पास इररिवर्सिबली बाइंड हो गई, इसका मतलब है कि वो एंजाइम एक तरह से बेकार हो गया, वो दोबारा काम के नहीं आएगा. इसकी एग्जांपल हमारे पास एस्पिरिन है. एस्पिरिन जब जाके साइक्लोऑक्सीजिनेज से बाइंड होती है, वो बाइंड होती है थ्रू आयोनिक बॉन्डिंग, और उसकी इररिवर्सिबल बाइंडिंग होती है, वो कॉक्स को जो है वहाँ पर इनहिबिट कर देती है कम्प्लीटली और डिस्ट्रॉय कर देती है. तो इसलिए एस्पिरिन का जो मैकेनिज्म है वो डीसेंसिटाइजेशन का कहलाता है. तो डीसेंसिटाइजेशन में हम वो सारी ड्रग्स होती हैं जो रिसेप्टर पे जाके इररिवर्सिबली बाइंड करती हैं और नंबर ऑफ रिसेप्टर्स को ख़त्म कर देती हैं, तो इसलिए उनका इफेक्ट भी जो है ज़्यादा पोटेंट होता है. खैर, तो यहाँ पर हम 3D स्ट्रक्चर से हम ये चीज़ें मालूम करते हैं कि उसकी एक्टिव कन्फर्मेशन क्या है और एक्टिव साइट क्या है. एक्टिव कन्फर्मेशन का मतलब है कि किस आइसोमेरिक फॉर्म के अंदर वो ड्रग जाके उससे बाइंड हो रही है, उसकी कन्फर्मेशन क्या थी, कौन सा बॉन्ड, कौन सा एलिमेंट या फिर कौन सा मॉलिक्यूल किस पोजीशन पे था. तो ये भी बहुत मैटर करता है टू डिज़ाइन द एफेक्टर मॉलिक्यूल. सो दीज आर द इम्पॉर्टेंट थिंग दैट वी हैव टू कंसिडर टू डिज़ाइन एफेक्टर मॉलिक्यूल व्हेन वी आर गोइंग टू टारगेट एंजाइम. देन नेक्स्ट टारगेट इज रिसेप्टर. वी कैन ऑल्सो टारगेट the receptor as our to design a drug. Disease process can be interfered by a blocking effector to its receptor. तो receptor को जब हम target करेंगे तो हम ये देखेंगे कि वो जो भी हमारे पास natural compound है वो किस तरह आके bind होता है. तो अब receptor और enzyme में यहाँ पर difference देखें. रिसेप्टर एंजाइम में डिफरेंस ये है कि रिसेप्टर इज़ ऑलवेज बाउंड टू अ बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन एंड इट कैन नॉट ईजली आइसोलेट. तो रिसेप्टर को आइसोलेट करना हमारे लिए मुश्किल है और एंजाइम को आइसोलेट करना हमारे लिए आसान है. तो एंजाइम भी एक तरह से रिसेप्टर हम उसको कह सकते हैं, वो एक मूवेबल रिसेप्टर है, एक मोबाइल रिसेप्टर है जो कि ईजिली मूव हो रहा है विद इन द बायोलॉजिकल फ्लूइड्स. बट रिसेप्टर इज अ डिफरेंट बिकॉज इट इज ऑलवेज बाउंड टू इट्स मेम्ब्रेन. तो जब वो मेम्ब्रेन के अंदर बाउंड होगा, और कभी कभी तो ट्रांस मेम्ब्रेन रिसेप्टर होते हैं. ट्रांस मेम्ब्रेन रिसेप्टर कौन से होते हैं, जिनका एक पार्ट मेम्ब्रेन के एक तरफ होता है और दूसरी पार्ट मेम्ब्रेन को क्रॉस करके दूसरी साइड पे होता है. तो ऐसे रिसेप्टर्स को आइसोलेट करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है. तो जब हम उसको आइसोलेट नहीं कर सकते तो हमारे पास
उसका 3D स्ट्रक्चर मौजूद नहीं होता, और जब 3D स्ट्रक्चर मौजूद नहीं होता, अगर होता भी है तो वो हमने एक्सरे डिफ्रैक्शन से बनाया हुआ होता है। एक्सरे डिफ्रैक्शन से भी हम 3D स्ट्रक्चर बना सकते हैं या NMR के थ्रू भी कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद जो हमारे पास स्ट्रक्चर आता है उसके अंदर हम इतनी डिटेल में नहीं जा सकते हैं, ना उसके हम अमाइनो एसिड सिक्वेंस को हम नहीं देख सकते। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम रिसेप्टर को या जो भी हमारे पास टारगेट है हम उसको आइसोलेट करें, फिर आइसोलेट करके हम उसको जो है आइडेंटिफिकेशन करें 3D स्ट्रक्चर की, तब हम अमाइनो एसिड सिक्वेंस को डिटेल में देख सकते हैं। तो इसलिए जो है ये एज अ प्रेफर्ड टारगेट नहीं है। सबसे ज़्यादा प्रेफर्ड टारगेट हमारे पास एंजाइम्स होते हैं, उसके बाद जो है फिर रिसेप्टर है, क्योंकि रिसेप्टर हम आइसोलेट नहीं कर सकते, तो हम इसके बारे में जो है इतनी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट नहीं कर सकते। देन द नेक्स्ट टारगेट इज न्यूक्लिक एसिड। सो न्यूक्लिक एसिड कैन ऑल्सो एक्ट एज अ टारगेट, एंड सिंथेसिस ऑफ अनडिजायरेबल प्रोटीन्स कैन बी ब्लॉक बाय टारगेटिंग न्यूक्लिक एसिड्स। तो जितने भी हमारे पास प्रोटीन बन रहे हैं, भले वो रिसेप्टर हैं, भले वो एंजाइम है, भले वो कोई भी मॉलिक्यूल है, वो सारे के सारे जो प्रोटीन है वो थ्रू दे आर सिंथेसाइजिंग थ्रू अ सेम प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन। तो ये सारा का सारा काम ट्रांसक्रिप्शन के थ्रू होता है, और ट्रांसक्रिप्शन के अंदर हमारे पास इन्वॉल्व होते हैं न्यूक्लिक एसिड। तो अगर हम न्यूक्लिक एसिड को इनहिबिट कर देंगे तो हम उस प्रोटीन्स की ट्रांसक्रिप्शन को इनहिबिट कर देंगे, जब वो प्रोटीन नहीं बनेंगे तो वो हमारे पास जो पैथोलॉजिकल पाथवे है वो पूरा का पूरा हमारे पास इनहिबिट हो जाएगा। लेकिन जब भी हम न्यूक्लिक एसिड को टारगेट करते हैं, यहाँ पर जो इशू आता है वो हमारे पास स्पेसिफिसिटी का आता है, कि हम जो है वो स्पेसिफिकली किसी एक स्पेसिफिक टारगेट को इनहिबिट नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे हम पूरा का पूरा पाथवे ख़त्म कर रहे हैं। अगर हम ट्रांसक्रिप्शन को इनहिबिट कर रहे हैं, न्यूक्लिक एसिड को इनहिबिट कर रहे हैं, तो उसकी वजह से जो है हमारे पास जो बॉडी के जो नेचुरल फिजियोलॉजिकल पाथवेज हैं वो भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट होते हैं। और फिर जो हम ड्रग्स बनाते हैं जो न्यूक्लिक एसिड इनहिबिटर होती हैं, वो जो है हमारे पास उसके साइड इफेक्ट जो है वो बहुत ही बुरे होते हैं। इसकी हमारे पास सबसे अच्छी एग्जांपल क्या है, एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स और एंटी ट्यूमर ड्रग्स, वेयर सेल ग्रोथ एंड रेप्लिकेशन इज़ द प्राइमरी टारगेट। तो यहाँ पर हमारे पास हमेशा क्या है प्राइमरी टारगेट, सेल ग्रोथ एंड रेप्लिकेशन। तो अगर हम न्यूक्लिक एसिड को इनहिबिट कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल इन एंटी ट्यूमर ड्रग्स वी आर गोइंग टू इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ ट्यूमर सेल्स थ्रू इनहिबिशन ऑफ न्यूक्लिक एसिड, वट इट विल कॉज, इट विल ऑल्सो इनहिबिट ऑल द नेचुरल और नॉर्मल बॉडी सेल दैट आर नॉट इन पैथोलॉजिकल कंडीशंस, एंड दीज आर गोइंग टू अ सीवियर साइड इफेक्ट। इवन जो डिजीज से हमारी बॉडी को डैमेज हुआ है वो भी इतना ज़्यादा डैमेज नहीं होता जितना हमारे पास इस ड्रग से डैमेज हो जाता है। तो इसीलिए कीमोथेरेपी के जो पेशेंट्स हैं, जो उनके अंदर जो कॉम्प्लिकेशंस आती हैं वो सबसे ज़्यादा जो होती हैं वो कीमोथेरेपी की वजह से होती हैं। ट्यूमर सेल्स इतना ज़्यादा डैमेज नहीं कर रहा होता, वो क्या करता है वो ग्रेजुअली डैमेज करता है, इतनी ज़्यादा उसकी डैमेज की स्पीड इतनी ज़्यादा नहीं होती। लेकिन जब हम कीमोथेरेपी देते हैं तो उसकी वजह से जो हमारे एंटीबायोटिक्स हैं वो सारे के सारे सेल्स को, हमारी ट्यूमर सेल्स को भी और सारे नॉर्मल सेल्स को भी जो है वो बहुत ही ज़्यादा रैपिडली जो है वो डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देते हैं। इसी वजह से उनको एलोपेशिया होता है। अब जितने भी हमारे पास ग्रोइंग सेल्स हैं वो सेल्स जो कंटिन्यूसली बॉडी में ग्रो करते हैं, ऐसे बहुत कम सेल्स होते हैं, हर सारे सेल्स ऐसे नहीं होते, तो वो सारे के सेल्स हमारे पास अफेक्टेड होते हैं। इसीलिए हम जब कीमोथेरेपी की ड्रग्स देते हैं तो हमारे पास एलोपेशिया होता है। एलोपेशिया में हमारे पास जो हेयर के सेल्स हैं वो कंटिन्यू ग्रोथ कर रहे हैं, तो वो जो ड्रग है वो उन सेल्स को भी जो है एज अ ट्यूमर सेल आइडेंटिफाई करती है, और जिस तरह वो ट्यूमर के सेल्स कंटिन्यूसली ग्रो कर रहे हैं वो उसको इनहिबिट कर रही है, वो इसी तरह वो हेयर सेल्स को भी इनहिबिट कर देती है। इसी तरह और भी बॉडी के सेल्स हैं, मसल सेल्स को इनहिबिट कर देती है, मसल्स ग्रो नहीं करते, बोन्स ग्रो नहीं करती। तो ये सारे के सारे इश्यूज हमारे पास आते हैं जब हम न्यूक्लिक एसिड को एज अ टारगेट बनाते हैं फॉर द पर्पज ऑफ ड्रग डिज़ाइन। सो दैट्स वाई न्यूक्लिक एसिड इज ऑल्सो नॉट अ प्रेफरेबल टारगेट फॉर द पर्पज ऑफ ड्रग डिज़ाइन। तो ये हमारे पास टारगेट्स थे। नाउ द नेक्स्ट वन इज बाय डिफाइन, नेक्स्ट स्टेप इज डिफाइनिंग द अफेक्टर। सबसे पहले हमने डिफाइन किया डिजीज पाथवे को, फिर हमने डिफाइन किया हमने टारगेट को या रिसेप्टर को, देन वी आर गोइंग टू डिफाइन द इफेक्टर। सो कंपाउंड्स दैट ऑक्यूपाई एक्टिव साइट ऑफ टारगेट थ्रू द मैकेनिज्म ऑफ लॉक एंड की मैकेनिज्म, जो हमने इंटर में पढ़ा है बहुत आसान, सबको पता है कि जो लॉक एंड की मैकेनिज्म के थ्रू जो कंपाउंड हमारे पास रिसेप्टर की एक्टिव साइट को ऑक्यूपाई कर रहा है, या तो वो ब्लॉक कर रहा है उसको या तो उसके इफेक्ट को बढ़ा रहा है, तो वो कंपाउंड हमारे पास क्या कहलाता है, इफेक्टर कहलाता है। एंड सिंपली आइदर सबस्ट्रेट
नेचुरल इफेक्टर और ड्रग. सो इट कैन आइदर बी सब्सट्रेट, इट कैन बी अ नेचुरल इफेक्टर, इट कैन बी अ ड्रग. वट इट इज, इट इज डूइंग इट, इट इट हैज़ आइदर अ पॉजिटिव इफेक्ट और आइदर अ नेगेटिव इफेक्ट. तो या तो ये उस जो भी उस रिसेप्टर का काम है उसको जो है बढ़ा देगा और इसकी वजह से पैथोलॉजिकल कंडीशन आ जाएगी हमारे पास, वो इतना ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, या तो उसको बिल्कुल ब्लॉक कर देगा तो उसकी वजह से भी हमारे पास पैथोलॉजिकल कंडीशन आ जाएगी. तो इफेक्टर बाइंड टू द एक्टिव टाइप टू मैक्सिमाइज कॉम्प्लीमेंट्रिटी ऑफ बोथ मॉलिक्यूल्स. व्हाट डज दैट मीन? दैट मीन्स वी आर गोइंग टू स्टेबलाइज द कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रक्चर. वॉट इज कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रक्चर? कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रक्चर का मतलब होता है जिसमें हमारे पास लाइगेंड और रिसेप्टर दोनों इन्वॉल्व हैं. जब लाइगेंड और रिसेप्टर दोनों बाइंड कर लेते हैं, जब लाइगेंड आके एक्टिव साइट पे बाइंड कर लेगा, उसके बाद जो हमारे पास मॉलिक्यूल है वो एक कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रक्चर है, उसके अंदर हमारे पास दोनों चीज़ें हैं. अब इफेक्टर, सबसे बेस्ट इफेक्टर हमारे पास वो है जो इस बाइंडिंग को जो है वो सबसे ज़्यादा पोटेंट बनाता है. तो बाइंडिंग हमारे पास बहुत सारी तरह की हो सकती है. कुछ इफेक्टर ऐसे होते हैं जो लूजली बाइंड करेंगे थ्रू हाइड्रोजन बॉन्डिंग और वैन डर वाल इंटरेक्शन और नॉन बॉन्डेड इंटरेक्शन, तो वो लूजली बाइंड करेंगे तो वो जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रक्चर होगा वो इतना ज़्यादा स्टेबल नहीं होगा, वो ईजिली ब्रेक हो जाएगा. ब्रेक होने का मतलब है लाइगेंड अलग हो जाएगा और रिसेप्टर अलग हो जाएगा. लेकिन कुछ हमारे पास इफेक्टर ऐसे होते हैं कि वो बहुत ज़्यादा पोटेंट बाइंडिंग करते हैं और आयोनिक बॉन्डिंग करते हैं, यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्डिंग करते हैं, उसकी वजह से वहाँ पास जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रक्चर बनता है बहुत स्ट्रांग होता है. तो हेयर वी आर गोइंग टू टारगेट द इफेक्टर एंड हाउ द इफेक्टर इज बॉन्डिंग विद द रिसेप्टर. सो वी आर गोइंग टू टारगेट दैट एंड वी आर गोइंग टू डिज़ाइन अवर ड्रग टू बाइंड दैट रिसेप्टर मोर पोटेंट देन द इफेक्टर. तो यहाँ पर हमें ऐसी ड्रग बनानी है जो इफेक्टर से ज़्यादा स्ट्रांगली बाइंड करे हमारे रिसेप्टर से. तो जो भी नेचुरल लाइगेंड है हमें पहले उसको स्टडी करना है. सो वी आर गोइंग टू स्टडी द ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ दैट नेचुरल लाइगेंड. ओके, तो फॉर द, फॉर एग्जांपल, फॉर द सिंथेसिस ऑफ कॉक्स इनहिबिटर्स वी आर गोइंग टू स्टडी ईच एंड एवरी एस्पेक्ट्स ऑफ एराकिडोनिक एसिड, बिकॉज एराकिडोनिक एसिड इज द नेचुरल लाइगेंड ऑफ कॉक्स, जो नेचुरली कॉक्स पे आके बाइंड होता है. तो हमें कोई ऐसा मॉलिक्यूल जब हमें बनाना है जो उसको इनहिबिट करे, तो उसके लिए हमें पहले एराकिडोनिक एसिड को पढ़ना पड़ेगा कि उसका स्ट्रक्चर किस तरह का था और वो किस तरह से जाके कॉक से बाइंड होता है. तो हम जो ड्रग बनाएंगे वो ऐसे ही बनाएंगे जो एराकिडोनिक एसिड के जैसी होगी, लेकिन उससे बेहतर होगी बाइंडिंग में. क्योंकि अगर उससे बेहतर नहीं होगी तो ये जो कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन होती है, हमने इनहिबिशन पढ़ी होगी आप लोगों ने इंटर में, कॉम्पिटेटिव और नॉन कॉम्पिटेटिव. जो कॉम्पिटेटिव इनहिबिशन होती है वो इसी पे बेस करती है. उसमें जो बाइंडिंग होगी वो इतनी ज़्यादा स्ट्रांग होनी चाहिए, उसके अंदर जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है इतनी ज़्यादा स्ट्रांग होनी चाहिए कि वो नेचुरल लाइगेंड को साइड में हटा दे और ख़ुद आके बाइंड हो जाए. तो यहाँ पर हमारे पास क्या क्या चीज़ें डिपेंड करती हैं? कॉम्प्लीमेंट्रिटी डिपेंड्स ऑन शेप, के एंजाइम का शेप कैसा है या फिर रिसेप्टर का शेप कैसा है, और इसके अलावा हमारे इफेक्टर का या हमारे ड्रग जो हम बना रहे हैं उसका शेप कैसा है. तो ये बहुत मैटर करता है कि शेप का शेप हो गया या इसके अलावा साइज़ हो गया, और साइज़ इतना होना चाहिए कि वो ईजली आके उसके ऊपर बाइंड कर दे एक्टिव साइट के अंदर. देन वी हैव द कन्फर्मेशन, उसकी कन्फर्मेशन ऐसी होनी चाहिए कि वो एक्टिव कन्फर्मेशन हो, और उसके अलावा इंटरेक्शन ऑफ चार्ज रीजन, कि कौन सा पार्ट वहाँ पे चार्ज है और उस चार्ज रीजन में ही इंटरेक्शन हो. जो हमारे पास जो एक्टिव साइड है वहाँ पर कोई ना कोई चार्ज मॉलिक्यूल होना चाहिए, बिकॉज अगर हमारे पास चार्ज रीजन इन्वॉल्व होगा तो हमारे पास इलेक्ट्रोस्टैटिक बाइंडिंग होगी जो कि स्ट्रांग होती है एज़ कम्पेयर टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग. हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी इन्वॉल्व है, लेकिन अगर हमारे पास बाइंडिंग चार्ज रीजन के थ्रू है तो वहाँ पर ज़्यादा पोटेंसी होगी. इसके अलावा हाइड्रोफिलिक इंटरेक्शन या जो भी हमारे पास इंटरेक्शन हो रही हैं वो सारी की सारी इस पर डिपेंड करती हैं. तो ड्रग डिज़ाइन रिक्वायर बोथ 3D स्ट्रक्चर ऑफ टारगेट एंड इफेक्टर. तो हमें पूरी की पूरी डिटेल पता होनी चाहिए इफेक्टर की भी और टारगेट के भी इन ऑर्डर टू डिज़ाइन अवर ड्रग. तो ये 3 स्टेप्स है इसके अलावा. तो ये एक समरी है एक तरह से कि हम डिज़ाइनिंग ऑफ अ ड्रग टू अफेक्ट द टारगेट, हाउ वी आर गोइंग टू डिज़ाइन अ न्यू ड्रग टू अफेक्ट द टारगेट्स. तो जो इसकी हम समरी एक दफ़ा देख लेते हैं और कुछ एग्जांपल्स भी हमारे पास. तो व्हाट आर द करैक्टरिस्टिक्स दैट आर रिक्वायर्ड टू डेवलप अ न्यू ड्रग. सब नंबर वन है हमारे पास सफिशिएंटली पोटेंट इन स्मॉल डोजेस. तो नंबर वन करैक्टरिस्टिक इज इट मस्ट बी सफिशिएंटली पोटेंट इन स्मॉल डोजेस. वी डज नॉट नीड इट और रिक्वायर अ लार्ज अमाउंट ऑफ डोजेस फॉर इट्स पोटेंसी.
तो इसका जो इफेक्ट है वो बिल्कुल कम डोज के अंदर हमें मिल जाना चाहिए, ताकि हम ज़्यादा अमाउंट उसको एडमिनिस्टर ना करें, बिकॉज उसकी एडमिनिस्ट्रेशन को भी जो है हमें यहाँ पे मॉनिटर करना है। कोई अगर डोज किसी ड्रग की अगर वो ग्राम्स के अंदर आ रही है, तो हमें उस ग्राम से उसको कम करके उसको एमजी में लेके आना है, क्योंकि इतने ज़्यादा ग्राम्स हम एडमिनिस्टर नहीं कर सकते पेशेंट को। सेकेंड पॉइंट इज लो टॉक्सिसिटी एंड मिनिमल साइड इफेक्ट, जो कि ऑब्वियस पॉइंट है कि उसकी जो टॉक्सिसिटी होती है वो लीस्ट होनी चाहिए। तो इसलिए हम ड्रग डिज़ाइन जब भी करते हैं, तो हम पहले थाउजेंड्स ऑफ मॉलिक्यूल्स हम स्क्रीन करते हैं, उसके थ्रू हम जो है इन इन पॉइंट्स को बेस बनाकर हम उनको जो है वो एक एक करके रिमूव करते रहते हैं। एक तरह से हम उसको फिल्टर आउट करते हैं, फिल्टर आउट करके हम फिर जो मॉलिक्यूल इन पॉइंट्स के ऊपर सबसे ज़्यादा बेस्ट बैठ रहा होता है, हम उसको जो है एंड में सेलेक्ट करते हैं। तो लो टॉक्सिसिटी एंड मिनिमल साइड इफेक्ट शुड हैव कंसिडरेबल हाफ लाइफ, दैट मीन्स इट शुड हैव अ रेजिडेंस टाइम इन बॉडी। इसका ये मतलब है कि वो बॉडी के अंदर फ़ौरन से एलिमिनेट ना हो जाए। अब बॉडी के नेचुरल प्रोसेस है, नेचुरल मैकेनिज्म है फॉर द एलिमिनेशन ऑफ ड्रग्स। अब वो लिवर के अंदर भी हैं, वो किडनी के अंदर भी हैं, और वो ब्लड के अंदर भी हैं। तो बहुत सारे एंजाइम्स ऐसे होते हैं हमारी बॉडी के अंदर जो ड्रग मॉलिक्यूल्स के या प्रोटीन मॉलिक्यूल्स के ऊपर आके बाइंड हो जाते हैं, या फिर उनको मेटाबोलाइज कर देते हैं और उनको इनएक्टिव बना के बॉडी से एलिमिनेट हो जाते हैं, करा देते हैं। तो ड्रग का मॉलिक्यूल इस तरह का होना चाहिए कि उसकी हाफ लाइफ जो है वो एक कंसिडरेबल हाफ लाइफ हो, कि वो कुछ टाइम तक बॉडी के अंदर रहे, या बहुत ज़्यादा टाइम तक भी ना रहे, बल्कि कुछ फॉर एग्जाम्पल 6 आवर रहे, 12 आवर रहे, 24 आवर रहे, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं। तो ये एक कंसिडरेबल अमाउंट टाइम होता है। अगर ऐसा नहीं होगा, अगर बहुत कम होगी हाफ लाइफ, तो उससे क्या होगा कि हमें कंटिन्यूस एडमिनिस्ट्रेशन देनी पड़ेगी, जो कि पेशेंट्स के लिए जो है कंफर्टेबल नहीं है, जो कि नॉन कम्प्लायंस में आता है। तो कंटिन्यूस एडमिनिस्ट्रेशन से बचने के लिए हमें उसकी हाफ लाइफ को बेटर बनाना पड़ेगा। और अगर हाफ लाइफ बहुत ज़्यादा होगी, तो उसकी वजह से क्या होगा कि उसकी टॉक्सिसिटी के चांसेस बढ़ जाएंगे। जब वो एलिमिनेट ही नहीं होगी बॉडी के अंदर, तो वो जितनी देर तक रहेगी अपना इफेक्ट प्रोड्यूस करती रहेगी। तो जब हमें उसकी डिज़ायर नहीं होगी इफेक्ट प्रोड्यूस करने की, तब भी उसका इफेक्ट आएगा। तो इसलिए जो है उसकी हाफ लाइफ जो है वो एक ऑप्टिमम हाफ लाइफ हो। द नेचुरल इफेक्टर्स कैन नॉट ऑफन यूज एज ड्रग बिकॉज बॉडी हैज़ एबिलिटी टू प्रोड्यूस दैम व्हेन नीडेड। तो ऐसा बहुत ही कम कंडीशन में होता है जिसके अंदर हम जो है नेचुरल इफेक्टर्स को या नेचुरल मॉलिक्यूल्स को जो है एज अ ड्रग यूज़ करते हैं। नॉर्मली हम ड्रग यूज़ नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर एबिलिटी है कि वो उसको प्रोड्यूस कर रही है, इसीलिए तो हम उसको नेचुरल कह रहे हैं। तो अगर हम एज इफ़ वी आर गोइंग टू मेक अ नेचुरल इफेक्टर एज अवर ड्रग, फॉर एग्जाम्पल वी आर गोइंग टू मेक अ न्यूरो ट्रांसमीटर एज अवर ड्रग, तो हम उसको अगर बाहर से एडमिनिस्टर करेंगे, उस वक्त फॉर एग्जाम्पल बॉडी के अंदर वो नहीं था, तो हमने उसको बाहर से एडमिनिस्टर किया, उसकी जो है कमी वो पूरी हो गई, लेकिन बॉडी को लगा कि वो उसकी नीड है, तो वो दोबारा बॉडी उसको सिंथेसाइज कर सकती है। तो देर इज़ अ हाई रिस्क ऑफ टॉक्सिसिटी कि उसकी कंसनट्रेशन बढ़ जाएगी। तो इसलिए बेस्ट ये होता है कि नेचुरल इफेक्टर को हम एज अ ड्रग यूज़ नहीं करते। नेचुरल इफेक्टर कैन बी यूज एज अ स्टार्टिंग पॉइंट टू गेट सेलेक्टिविटी एंड पोटेंसी ऑफ द डिजायर्ड इफेक्ट। सो वेयर वी आर गोइंग टू यूज़ एन एफएच इफेक्ट इन एज अ स्टार्टिंग पॉइंट, कोई भी हमें ड्रग डिज़ाइन करनी, कोई स्ट्रक्चर हमें डिज़ाइन करना है, तो उसके स्टार्टिंग पॉइंट के लिए हम जो है नेचुरल इफेक्टर या फिर कोई भी न्यूरो ट्रांसमीटर या भी कोई भी ऐसा मॉलिक्यूल जो नेचुरली बॉडी में है, हम उसको यूज़ कर सकते हैं। उससे हमें पता चल जाता है कि ये न्यूरो ट्रांसमीटर ये स्पेसिफिकली सिर्फ अपने रिसेप्टर पर ही बाइंड होता है। तो हम जो ड्रग बनाएंगे सेम इसी स्ट्रक्चर की या इससे मिलते जुलते स्ट्रक्चर की, तो उसके अंदर भी यही स्पेसिफिसिटी होगी, और इसी तरह उसकी पोटेंसी कि वो कितना ज़्यादा स्ट्रांग है। तो हम जो ड्रग बनाएंगे वो भी इतनी ही स्ट्रांग होगी, या हम इसके अंदर चेंजेस करके जो है उसको और मज़ीद स्ट्रांग बना सकते हैं या थोड़ा वीक बना सकते हैं। इसकी एग्जाम्पल है हमारे पास LHRH यूज्ड टू डेवलप ल्यूप्रोलाइड। व्हाट इज़ LHRH? LHRH इज ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन। तो ये एक नॉर्मली हमारे बॉडी में हार्मोन होता है। इस हार्मोन का काम होता है कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को रिलीज़ कराता है, तो इसलिए हम इसको कहते हैं ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन रिलीजिंग हार्मोन। तो एक ड्रग हमारे पास डेवलप हुई है, एंटी कैंसर ड्रग, जो कि यूजुअली ओवेरियन कैंसर्स में यूज़ होती है, उसको कहते हैं ल्यूप्रोलाइड। तो ये ल्यूप्रोलाइड जो है वो एक नेचुरल एंटागोनिस्ट को एज अ स्टार्टिंग पॉइंट बनाकर यूज़ की गई है। और वो नेचुरल जो हमारे पास इफेक्टर है वो कौन सा है? वो LHRH, ये हार्मोन था। इस हार्मोन के स्ट्रक्चर को हमने स्टडी किया और इसके हिसाब से हमने ड्रग बनाई ल्यूप्रोलाइड। तो इसका जो इफेक्ट है वो बिल्कुल ऐसा ही है।
इसके अलावा सम सिंथेटिक कंपाउंड्स कैन ऑल्सो यूज एज अ स्टार्टिंग पॉइंट. अब वो कौन से सिंथेटिक कंपाउंड? कुछ सिंथेटिक कंपाउंड भी ऐसे होते हैं जिनकी रिजेंबलेंस होती है नेचुरल इफेक्टर से, मतलब वो स्ट्रक्चर में नेचुरल इफेक्टर के जैसे हैं लेकिन वो है सिंथेटिक कंपाउंड, तो उसको भी हम एज अ स्टार्टिंग पॉइंट यूज़ कर सकते हैं. इसकी सबसे अच्छी एग्जाम्पल हमारे पास ट्राइमेथोप्रेम. ट्राइमेथोप्रेम की रिजेंबलेंस होती है फॉलिक एसिड से. फॉलिक एसिड हमारे पास वाइटामिन B9 है जो कि हमारे पास नेचुरली बॉडी में वैसे तो नहीं होता, बहुत कम कंसंट्रेशन होती है, हमें अक्सर इसको बाहर से लेना पड़ता है. तो ये लेकिन है नेचुरल इफेक्टर फॉलिक एसिड. तो फॉलिक एसिड की रिजेंबलेंस होती है ट्राइमेथोप्रेम की, तो हम ट्राइमेथोप्रेम को जो है एज अ स्टार्टिंग पॉइंट हमने यूज़ किया फॉर द डेवलपमेंट ऑफ DHRF इनहिबिटर्स. तो DHRF जो डाईहाइड्रोक्सीफॉलेट रिडक्टेज, DHFR होता है, सॉरी ये है DHFR, डाईहाइड्रोक्सीफॉलेट रिडक्टेज. फॉलेट रिडक्टेज एंजाइम होता है, हमने उसके इनहिबिटर बनाए और उसको यूज़ किया एज अ एंटी बैक्टीरियल ड्रग. तो वो इनहिबिटर हमने कैसे बताया? नेचुरली फॉलिक एसिड आके बाइंड होता है डाइहाइड्रोफोलेट रिडक्टेज पे, लेकिन हमारे पास एक सिंथेटिक कंपाउंड था ट्राइमेथोप्रेम. ये ट्राइमेथोप्रेम फॉलिक एसिड के जैसा ही था बिल्कुल, तो इसीलिए हमने इसको एज अ स्टार्टिंग पॉइंट बनाया और इसकी बेस पे हमने आगे जाके बहुत सारी एंटीबायोटिक्स बनाई. सो यहाँ पर हमारे पास गोल क्या होता है नई ड्रग बनाने का? टू गोल इज़ टू रिमूव द इनस्टेबिलिटी एंड गेन द पोटेंसी. तो जो भी हम नई ड्रग बनाएंगे to affect the target we are going to remove the instability. तो हमने जो भी यहाँ पर जो नेचुरल ligand था हमने उसकी instability को ख़त्म करना है और उसकी potency को बढ़ा देना. So this is it from the drug design from this lecture, and inshallah in the next lecture we are going to start some new topic.